क्या आपने कभी सोचा है कि हमें बंदरों की मृत्यु क्यों नहीं दिखती? जी हाँ, आपने सही सुना। हिंदू धर्म के अनुसार भगवान राम ने बंदरों को एक विशेष वरदान दिया था कि उनकी मृत्यु को कोई देख नहीं सकेगा। जब किसी बंदर का अंतिम समय आता है तो उसे 7 दिन पहले इसका एहसास हो जाता है। फिर वो खुद को एकांत में ले जाकर खाना पीना छोड़ देता है और शांति से अपनी अंतिम घड़ी का इंतजार करता है। लेकिन इससे भी ज्यादा चौंकाने वाली बात यह है कि अगर कोई बंदर किसी दुर्घटना में मर जाए तो दूसरे बंदर उसकी लाश को दीमकों के हवाले कर देते हैं ताकि उसका शरीर धीरे धीरे मिट्टी में मिल जाए। तो क्या ये सिर्फ एक कथा है या सच में कोई दिव्य शक्ति का असर? नीचे कमेंट करके अपनी राय जरूर बताइए और ऐसे ही रोचक तथ्यों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।